नमस्कार। आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं हूँ हिमानी वशिष्ठ। आज मैं आपको एक साधारण सा नुस्खा बताऊंगी सर्दी और जुकाम में, जो आपको इस्तेमाल करना है। सर्दी जुकाम अगर आपको हो गई है तो अजवाइन को लें। अजवाइन को आपको गर्म करना है, उसे हल्का सा भूनकर आप एक कपड़े में बांध लें। थोड़े थोड़े समय बाद आप उसे सूंघें तो उससे जो आपकी बंद नाक है वो खुलने लगती है। अगर आपको गले में भी दर्द है तो जब हल्का सा जो निवाया है, जो हल्का सा जब कपड़ा गर्म है, इसमें जो अजवाइन हल्का सा गर्म है, तो आप उससे ऐसे सेक कर सकते हैं गले पर, कपड़े में बांधकर हल्के से निवाया अजवाइन को। ये बहुत ही कारगर उपाय है, प्लीज़ इसे करें। आशा करती हूँ आपको ये मेरी साधारण सी रेमेडी पसंद आई होगी। तो मुझसे जुड़े रहें। धन्यवाद।